सत श्री अकाल दोस्तों, मैं मित्रा फ्रॉम टेक्नो सरदार जी। मैं आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे चैनल पर। तो आज हम करने जा रहे हैं ओस्ट्रोन VR की अनबॉक्सिंग। चलो शुरू करते हैं। तो ये है हमारा ओस्ट्रोन VR। यहाँ पर इसका QR कोड दिया गया है और यहाँ पर इसका नाम लिखा गया है ओस्ट्रोन वर्चुअल रियलिटी, ब्रांड का नेम एक्सपीरियंस वर्चुअल रियलिटी। और यहाँ ये इसका फ्रंट साइड है ये इस बॉक्स का, और ये इसकी साइड में 3D लिखा गया है और इसकी बैक साइड में कंपनी की कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है और प्राइसिंग दी गई है। प्राइसिंग इस बॉक्स पे लिखी गई है 6,999 इसकी प्राइस है। और यहाँ पर इस साइड पे कुछ इनकी कॉशंस वगैरह लिखी गई हैं। तो चलो हम इस बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं। और ये बहुत ही नाइसली पैक्ड बबल रैप करके आया हुआ है इस बॉक्स में कि इस VR को कोई डैमेज ना पहुंचे। तो बहुत ही एक अच्छी कंपनी लग रही है मुझे, बहुत ही एक अच्छी बिल्ड लग रही है इस VR की देखने में। इसी वीडियो में मैं आगे आपको गूगल कार्डबोर्ड और इसका कंपैरिजन भी दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर इसका मैग्नेट दिया गया है और इसके अंदर एक पैकेजिंग है, या इसमें एक इलास्टिक का स्ट्रैप बैंड भी दिया गया है। और इसकी लुक बहुत ही एक अच्छी लुक है, 3D लुक आ रही है और मुझे तो ये बहुत ही अच्छा लगा है। और ये मेरी पहली वीडियो है DSLR से, सो आप प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि कैसी लगी ये वीडियो। और आप देख लीजिए इसकी लुक्स। और इसकी यहाँ पर एक इलास्टिक का बैंड दिया गया है जो कि एडजस्टेबल है और पहले से फिटेड है, जो कि हमें गूगल कार्डबोर्ड में लगाना पड़ता है खुद। तो इसमें बहुत ही एक अच्छी है कि हमको दिया गया है। और इसमें कोई स्टेपर्स वगैरह नहीं है कि ये फुली असेंबल्ड हमें मिलता है 200 रुपये में। अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट पर आप सर्च कर सकते हैं, अमेज़ॉन पर ओस्ट्रोन VR। और इसके लेंसेज बहुत ही अच्छे हैं। मुझे बस इसकी एक छोटी सी कमी लगी जो कि है इसकी नोज़ पैड। ये जब हमारे नाक पर लगती है ना तो थोड़ी सी हार्ड लगती है जब हम इसमें फ़ोन रख देते हैं, जब हम कोई वीडियो वगैरह देखते हैं। तो ये लॉन्ग टर्म के लिए इतना अच्छा नहीं है। तो मैंने कंपनी से बात की है कि आप इसकी नोज़ पैडिंग को थोड़ा सा ज़्यादा बढ़िया कर दीजिए। और यहाँ ऊपर आपको ओस्ट्रोन वर्चुअल रियलिटी का मिल जाता है। तो ये रहे हमारे दोनों VR और आप देख सकते हैं इनकी बिल्ड में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। जो गूगल कार्डबोर्ड है वो थोड़ा सा चीप लग रहा है, उसमें थोड़ी स्टेपल दी गई हैं जहाँ पर वेलक्रो होती है, जहाँ पे हमारा फ़ोन सेटल होता है उसको लॉक करने के लिए वेलक्रो होती है। जहाँ आप देख सकते हैं ओस्ट्रोन VR में स्टेपल नहीं की गई, ग्लू से जोड़ा हुआ है, हॉट ग्लू गन से। तो एक बहुत ही एक अच्छी बात है ओस्ट्रोन वालों की तरफ से कि आपको एक प्रीमियम बिल्ड देते हैं और एक 3D टेक्सचर देते हैं और बहुत ही एक अच्छा फील आता है। ओस्ट्रोन VR मैट फिनिश के साथ आता है और गूगल कार्डबोर्ड ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है। तो आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक दबाइए, क्योंकि ये मेरी पहली वीडियो है जिसमें मैंने वॉइस ओवर और DSLR यूज़ किया है। तो आप मुझे प्लीज़ बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है, और मैं आप सबके लिए और ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। इन दोनों VR का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ से जाकर बाय कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। आप मेरी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर कीजिए। सत श्री अकाल।